गुड मॉर्निंग गाइस। ये देखो कितने सारे टॉयस हैं और हमारे पास। ओ माय गॉड। ओहो, ये देखो कितनी प्यारी काऊ है यार। ओ बाबा, तुम क्या कर रहे हो? यहाँ पे आगे चले जाओ। और क्या है? और ये देखो। ओहो, कहाँ जा रहे हो? ठहरो। ये देखो कितना प्यारी है यार। और ये देखो, ओ माय गॉड, कितनी प्यारी है यार। इसको बोलते हैं हम ऊँट हो। और क्या है? और ये देखो यार, शेर भी है। और चलो इसको भी यहाँ पे खड़ा कर लेते हैं। ओहो, कितने प्यारे प्यारे टॉयज हैं यार हमारे पास। ओहो, ये देखो। और क्या है? ओहो, ये देखो। ओ माय गॉड, ये तो हॉर्स है यार, कितना प्यारा लग रहा है। ओहो, ये पैरेट कैसा पड़ा है यार। ओहो, कितने सारे टॉयज हैं यार हमारे पास। ओहो, ये देखो डोरेमोन भी है। और क्या है? ओहो, ये छपकली भी है और कितनी प्यारी लग रही है। ओह माय गॉड, इतने प्यारे प्यारे टॉयज हैं और डोरेमोन। ओहो, ये देखो पक्षी कितना प्यारा है यार। इसके ऊपर देखो बेबी भी है। और ओह माय गॉड। ओहो, ट्रेन ट्रेन, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो यार? तुम तो बहुत प्यारे हो। तुम आगे जाओ। ओहो, चलो इसको चला के लेकर चलते हैं। कोई बात नहीं है, तो इसको यहीं छोड़ देते हैं। ओहो, ये देखो एलिफेंट, कितना प्यारा है यार। ओ माय गॉड, इतना प्यारा एलिफेंट है। और क्या है? ओहो, ये देखो दूसरा ऊँट भी है। और ओ माय गॉड, कितना प्यारा लग रहा है। ओहो, ओहो ट्रैक्टर। ओहो, कितना प्यारा ट्रैक्टर है और ये देखो इस पे कौन बैठा है यार। ओहो, चलो इसको भी आगे लेके चलते हैं। और क्या है? ओहो, ये तो पुलिस कार है और कितनी प्यारी है। इसके अंदर देखो कौन बैठा है। ओहो, कितना प्यारा लग रहा है। ओ माय गॉड। ओहो, और ये देखो। ओहो, ये तो प्लेन है और कितना प्यारा प्लेन है। ओ माय गॉड, कितने सारे टॉयज हैं और हमारे पास। हो, नो नो, तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे यार?